ईडी एक बार फिर से एक्शन में है। कोडीन युक्त कफ सिरप मामले में ताबड़तोड़ छापेमारी चल रही है। यूपी से लेकर झारखंड तक, यूपी के लखनऊ, बनारस, गाजीपुर, जौनपुर में तो छापामारी चल ही रही है। रांची के इस सैली ट्रेडर्स पे भी छापेमारी चल रही है। मुख्य आरोपी शुभम जायसवाल का ही ये ठिकाना बताया जाता है। और यहाँ देखिए, ये सैली ट्रेडर्स जो है, यहाँ आपको लिखा हुआ है एबॉट के ये लोग ट्रेडर्स हैं। एबॉट फार्मा जो है उसके वहाँ उसका ट्रेडिंग होता है। और कफ सिरप को लेकर लगातार जो है यहाँ पे आवाज़ विपक्ष के द्वारा उठाया जाता रहा है। प्रदेश अध्यक्ष और नेता प्रतिपक्ष बाबूलाल मरांडी ने पहले भी ये सवाल उठाया था कि जो बैंड कफ सिरप हैं उसका स्मगलिंग धड़ल्ले से चल रहा है। युवा पीढ़ी जो है उसके भविष्य पे ये सवालिया निशान है। धनबाद में लगभग 54 लाख के बैंड कफ सिरप जब्त किए गए थे 2023 में। 26,000 बॉटल थे वो। और उसको लेकर मरांडी लगातार मुखर रहे, आवाज़ उठाते रहे कि आखिर उसका क्या हुआ। उसमें जांच टेक ओवर किया था सीआईडी ने, तो क्यों किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई है, इसमें कौन इन्वॉल्व है, आखिर उस तह तक सीआईडी क्यों नहीं पहुंच पा रही है। और इनके नाक के नीचे अगर ये मामला चल रहा था तो इन्हें क्यों पता नहीं था। गुजरात पुलिस के टिप ऑफ पे धनबाद में छापेमारी हुई थी। गुजरात पुलिस ने लीड दिया था, जिसके बाद जो है छापेमारी हुई थी। और लगभग 54 लाख के 26,000 बॉटल्स जो है कफ सिरप के, बैंड कफ सिरप फैंसी ड्रिल के जो बॉटल्स हैं वो धनबाद में बरामद किए गए थे। और वही मामला जो है उसमें सीआईडी ने फिर टेक ओवर किया। कोई कार्रवाई नहीं हुई, तो लगातार ये बातें आ रही थी। और अब कोडीन युक्त कफ सिरप जो है उसको बेशक झारखंड सरकार ने बैन किया हुआ है, लेकिन शुभम जायसवाल, जिनको बताया जा रहा है कि इसमें ट्रेडिंग करते थे, उनके ठिकानों पे लगातार छापेमारी चल रही है। बनारस से लेकर लखनऊ, गाजीपुर, जौनपुर, इन शहरों में भी छापेमारी हो रही है। कुल मिलाकर 25 ठिकानों पे छापेमारी चल रही है। और उसमें से रांची का ये सैली ट्रेडर्स जो है वो भी एक प्रमुख लोकेशन है जहां छापेमारी चल रही है। ईडी की टीम 2 गाड़ियों से पहुंची है। यहां देख सकते हैं गाड़ियां जो है वो लगी हुई है। और ख़ास बात ये है कि यहाँ पे ताला लगा हुआ था, उस ताला को तोड़ा गया है। आपको दिखाएं, ये देखिए ताला तोड़कर जो है ईडी की टीम यहाँ घुसी है। और सुरक्षा के चाक चौबंद व्यवस्था के बीच छापेमारी चल रही है। और साथ ही साथ इसको खंगालने की कोशिश की जा रही है कि ये जो इलीगल ट्रेड है, जो सिंडिकेट है, इसमें कौन कौन लोग शामिल हैं। और जाहिर तौर पे भविष्य बच्चों का जो है वो अंधकार में हो सकता है। आखिर इसके नशा का जो इस्तेमाल हो रहा है, नशा का जो कारोबार फल फूल रहा है, उसमें कौन से वाइट कॉलर चेहरे हैं और इसके तार और लिंक जो हैं वो कहां कहां तक जुड़े हुए हैं। कैमरामैन राकेश तिवारी के साथ सत्यजीत कुमार, रांची आज तक।